सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो पहले कॉल स्टार्ट करते हैं अपनी बाइक। तो इस टाइम गाइस टाइम हो रहा है 6:17। अंधेरा हो रखा है और चल रहे हैं तुम्हारे लिए बढ़िया एक ब्लॉग बनाने को। आगे से एक भाई भी मिलेगा हमें, ड्यूक 250 वाला। तो देखते हैं, एक आधे थोड़े बहुत रीलें वगैरह शूट करेंगे बढ़िया सी। तो रील वगैरह तुम्हें इंस्टाग्राम पे देखने को मिल जाएगी, RX रोहित फिर ट्रिपल डैश पे। तो चलो देखने के लिए रेडी हो जाओ। ट्रैक्शन पहले ऑफ कर देते हैं। चलो मम्मी एक गेट बंद कर लेना। तो आज बस निकल रहे हैं हम और काफ़ी मज़ा आने वाला है आज तुम्हें ना। चलो लेट्स गो। यहाँ से लगभग 3-4 किलोमीटर आगे वो लोग मेरा वेट कर रहे हैं, तो चलते हैं। बाकी मजा आएगा यार तुम्हें काफी। बस उस बाइक में एग्जॉस्ट नहीं है यार, वरना मजा आता। और ना वो स्टॉक है पूरी, लेकिन बढ़िया है कहीं भी घूमने के लिए। तो गाइस अब भाई ने धोखा दे दिया है, भाई अब आ नहीं रहा। तो चलो कोई नहीं, हमें तो अपनी राइड करनी है, तुम्हारे लिए व्लॉग तो बनाना ही है। आज ऐसा करते हैं, ट्रैक मोड लगाते हैं फिर से। ठीक है, ट्राई करते हैं ट्रैक्शन ऑफ करके। ये हो गया ट्रैक्शन ऑफ, ट्रैक मोड लगाते, रुक जाओ। अरे यार ये स्किप क्यों हो जा रहा बार बार, ये रहा। चलो गाइस ट्रैक मोड लगा दिया, ये चेक कर सकते हो तुम। और अब देखते हैं, चलो ट्रैक मोड में ना। मुझे तो वैसे फर्क नहीं लगता, लोग बोलते हैं लेकिन फर्क है। चलो गाइस फर्क तो लग रहा है अब मेरे को। तो यहाँ के लोगों का कुछ भरोसा नहीं है, रोड ऐसे क्रॉस करते हैं ना यहाँ के। है गाइस, है पावर में चेंज है। आज से पहले कभी नहीं लगा था, लेकिन आज लग रहा है। बाकी यहाँ एक स्पीड ब्रेकर है, कहाँ गया ये रहा। डाउन शिफ्ट सुनना भी ना, ठीक है, थोड़ी देर में डाउन शिफ्ट करता हूँ। डाउन शिफ्ट सुनो अब। सेकेंड, चलो रुकते हैं थोड़ी देर। चलो गाइस हो गई ग्रीन लाइट, लेट्स गो। भाई कुछ तो है पावर में, सीन ज्यादा नहीं है लेकिन है, कुछ तो है। मजा तो आ रहा है ट्रैक मोड पे।
से जाती है ना आरपीएम वाला, मजा आ जाता है भाई। ये यूं यूं करके जब जाता है ना, चलाओ यार हल्का सा, मेरे को आगे जान दो नहीं तो। कर रो गाइस पावर। डाउन शिफ्ट देखो अब। हर 2 मिनट में रेड लाइट हो जाती है भाई यहाँ। बाकी भाई गंदी हो रही है थोड़ी बाइक, और शाइन चेक करो तुम, क्या ही दिख रही ना अभी इस टाइम। हाँ ब्रेकर है यार, फिर से दिक्कत ये है कि ब्रेकर बीच में आ जाता है, वरना 130 140 इजी, 130 तक तो आराम से। बाकी पीछे एक बुलेट वाला भाई मेरे से रेस करने की कोशिश कर रहा था, बंदी पीछे बैठा के। एक तो विंड नॉइस आ जाएगी यार तुम्हें, क्या करूं मैं। बाकी फील लो कि तुम चला रहे हो बाइक, ठीक है, ऐसा सोचो। ये मत सोचो कि तुम वीडियो देख रहे हो, तुम चला रहे हो ये बाइक, ठीक है, इस टाइम ऐसा समझो। देख रहे हो डाउन शिफ्ट। चलो एक बार लेफ्ट वाली लेन में भी घुस के आते हैं। यहाँ ट्रैफिक कहाँ से लग गया यहाँ। ये पत्थर उड़ रहे हैं क्या, क्या उड़ रहे हैं। फिर आ रहा है कुछ, इस बेवकूफ के टायर से आ रहा होगा कुछ। बताओ गाइस, व्लॉग बनाने निकला हूँ और मेरे घर वालों का मैसेज आ रहा, भाई ये तू सामान ले आइयो, सब्जी वगैरह मेरे से मंगा रहे। भाई मैं बाइक में कहाँ लेके जाऊंगा, ना तो मेरे पास बैग है ना कुछ है, लेकिन सब्जी लेके आना बोल रहे। अब चलो देखते यार, जैसा भी सीन होता है। अब तो यार ट्रैफिक पता नहीं बिना बात के ट्रैफिक लग जाती है यार। तो गाइस ये ले लिया सामान, देख के पता चल गया होगा क्या सामान है। लेकिन चलो यार, अब लेट्स गो। भैया पूछ रहे हैं अंदर कितने सीसी की बाइक है। अब मुझे शर्म सी आ गई थोड़ी,
मैंने कह दिया भैया 300 है। अबे भाई यार, एक तो सीसी को ही पूछता है ना तो गुस्सा सा आ जाता है फिर। कोई नहीं यार, सपोर्ट बनाए रखो, जल्द हम भी कुछ कर ले, क्या पता। पैसे तो आए कुछ, अभी इनकम कहीं से नहीं है, एक्सपेंस हर जगह से हो रहा। अब इसे लेके कैसे जाऊं, देखो इशू। पहले इसको इसमें डाल दूं थ्रॉटल में। हाँ थ्रॉटल में ही डाल देता हूँ, है ना। चलो ये क्या था भाई, ये बाइक का? अभी एक जगह आगे रुकता हूँ गाइस, तुम्हें थोड़ा सा बाइक का लुक दिखाता हूँ बढ़िया से। यहाँ तो दिखा नहीं होगा, फिर करते हैं ब्लॉग को एंड। वहाँ की कुछ पीना वीना है तो बता दो, तो वहाँ ले ठंडा ले लेंगे। देख रहे हो ना गाइस, ऐसे सामान ले जाना होता है। अगर इसमें कुछ बोल दिया ना, वो तो चलो छोटी पन्नी है, अगर ज्यादा सामान होता फिर तो सोच लो। फिर तो हो गया था। अब यहाँ पे थोड़ा आगे जाके तुम्हें बाइक दिखाता हूँ, बढ़िया बाइक की लुक दिखाऊंगा। लो जी पहुंच गए हम, ठीक है। यहाँ दिखाता हूँ, रुक जाओ, रुक के। सो यहाँ चेक करो गाइस तुम लोग, ठीक है, बाइक की कितनी बढ़िया लग रही है। और भाई ऐसा ही होना चाहिए बाइक के साथ। इतनी खतरनाक कलर, जो कि इतनी खतरनाक ग्लॉस में आ रही है, दिख रहा है। शाइन चेक कर रहे हो, ये जो ग्लिटर शाइन आता है ना, वो तक आ रहा है। और भाई ये रैप है, सोच सकते हो तुम। बाकी चलो, ये देखो पेट्रोल फुल में निकलता हूँ तो कितना खाली हो जाता है यार। तेल बहुत पीती है यार न्यूट्रल में। सही, मैं न्यूट्रल बोल रहा हूँ, मतलब नॉर्मल राइड पे ना ऐसी बहुत तेल पीती है। चलो चलते हैं यहाँ से। तो आई होप गाइस तुम्हें ये व्लॉग बढ़िया लगा होगा, और जैसा भी लगा है कमेंट में बता दो। और ये पन्नी कैसी लग रही है ये भी बता दो। मिलते हैं किसी और व्लॉग में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर गाइस। चलो गाइस मिलते हैं किसी और ब्लॉग में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर गाइस। बस अपना सपोर्ट बनाए रखो, ठीक है। चलो बाय बाय।